मच्छी ला चौका ला सब चूल्हा जो बुझलो सामानो कोनो नहीं है धो क्योंकि वो बाड़ी वाला उसी कल धो दिया उसको कोई सामान अच्छा पंप ला के का झाड़ देते हवा कोई दिक्कत नहीं है चाची हां काम करता हो अभी तो फल पहले करे देखो कोई बात नहीं